सो गाइस ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ड है 65,000 रुपीज का एक गेमिंग एंड एडिटिंग पीसी बिल्ड है। सो कुछ भी इसमें उन्होंने क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए। फर्स्टली आप हमारे इधर से कोई भी पीसी बिल्ड करोगे तो आपको एक गेमिंग कीबोर्ड माउस कॉम्बो और एक वाईफाई डोंगल फ्री मिलेगा। इसमें प्रोसेसर यूज हुआ Ryzen 5 का 5600F प्रोसेसर है, 6 कोर 12 थ्रेड का प्रोसेसर है, गीगाबाइट का B550M के विद वाईफाई मदरबोर्ड है, 16GB की टीम ग्रुप की 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम आएगी, 512GB की XPG की NVMe SSD आएगी, RTX 3050 8GB VRAM वाला ग्राफिक कार्ड आएगा, 550 वॉट का गीगाबाइट का 80+ सिल्वर पावर सप्लाई आएगा, 4 ARGB फैन वाला Zebronics का कैबिनेट आएगा। ये कंप्लीट सेटअप आपको 65,000 में आएगा। तो गाइस अगर आपको एक कंप्लीट 65,000 रुपीज का सेटअप बाय करना रहेगा तो आप आज ये डिजिटल अलायंस को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। खुश भाई का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया है।